तो यो व्हाट्सअप गाइस, तो गाइस फिर से सर्वाइवल सीरीज का एपिसोड 4 है ना। हाँ, एपिसोड 3 सॉरी एपिसोड 3। हाँ तो गाइस कल इसी वीडियो नहीं पाई क्योंकि कल मेरे पापा का मोबाइल नहीं था। अरे यार सिट आज मिला था ना यार, अभी वेरीफाई कर रहा था अभी अकाउंट, बट सॉरी गाइस यार, देखता हूँ ट्राई करते हैं और अपने पिछली वीडियो ना देखता तो देख लेना, इधर मुझे कोई एक्सपीरियंस जावा क्या वो कोई भी नहीं होता नहीं टूटेगा तब तक बाइटिंग करेंगे और आज शाउट आउट टू कीप एंड काकी है दिया था तो बाहर निकला है नहीं यार बाहर निकला टेढ़े मेढ़े बनाए टेढ़े बुढ़े देख यार हुड वरना अभी मैं बना देता। यहाँ पूरी मेरी इन्वेंटरी भरने आई है इन्वेंटरी चला हुआ ऊपर चढ़ते नहीं रहता ऊपर चल राइट और अब चल आर्मर अभी तक नहीं टूटा, चेक टूटेगा